बेटा, मेरे लिए वॉशर ले आ, मैं अब कपड़े नहीं धो सकती। ठीक है माँ, मैं लेकर आता हूँ। माँ तो वॉशर लाने भेज दिया, मेरे पास तो फूटी कोड़ी भी नहीं है, कहाँ से लाऊं मैं? अबे भिखारी, तेल लेने आए हो क्या? हट जाओ मेरे रास्ते से, नहीं तो आलू की तरह सिल दूंगा। प्यार से नहीं मनते तुम दोनों। इनका तेल निकल दिया, अब वॉशर लेके जाता हूँ। माँ, अब ढोले कब दे? राजा बेटा है तू मेरा।